सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और बेल के आइकन को दबाना मत भूलें। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं सूखी या तर खांसी के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए आखिर तक देखें इस वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बेहद ही सरल और आसान उपाय बताने जा रहा हूं जिनका प्रयोग करके आप बहुत जल्दी अपनी खांसी से निजात पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम और देसी खांड 100 ग्राम दोनों को बारीक पीसकर आपस में मिला लें और इनकी बराबर मात्रा में 14 पुड़ियाँ बनाकर रख लें। 125 ग्राम गर्म दूध के साथ एक पुड़िया रोज रात को सोते समय खाएं। इससे आपकी सूखी या फिर तर खांसी खत्म हो जाएगी। इस प्रयोग को करने से पुरानी खांसी भी आपकी 2 हफ्तों के अंदर खत्म हो जाएगी और गर्मियों में होने वाली खांसी में भी बहुत ही लाभदायक है। और दोस्तों इसके साथ आप काली मिर्च और मिश्री बराबर वजन लेकर इसे पीस लें। इसमें इतना देसी घी मिलाएं कि ये गोली से बन जाए और जरबेरी के बेर के बराबर गोलियां बना के एक एक गोली दिन में 4 बार चूसने से आपकी हर प्रकार की खांसी दूर हो जाएगी। या फिर आप काली मिर्च बहुत बारीक पीसी हुई में 4 गुना गुड़ मिलाकर आधा ग्राम की गोलियां बना लें और दिन में 3 से 4 गोलियां चूसने से आपकी हर प्रकार की खांसी जो है दूर हो जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन या कोई फीडबैक हो तो हमें नीचे कमेंट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अपनी सेहत का ख्याल रखें। टेक केयर। बाय बाय।